गायक जयसिंह कुशवाहा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लाइक करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, सिंगर जयसिंह कुशवाहा यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपका छोटा भाई सिंगर सुल्तान कुशवाहा और हमारा साथ दे रहे बड़े भाई जयसिंह कुशवाहा की आवाज में। और ये हीरा मले बाबा का भजन लेकर चल रहे कैसे। को मिटाते और हमारे म्यूजिक दे रहे अमित पचोकरा, रिकॉर्डिंग करता शिवम स्टूडियो कलारस। क्या होता वो मेरे हीरा मनी सरकार दुखियन के दुख को मिटाती है। क्या बात है, सुनते जा भैया जयसिंह कुशवाहा नत्रपुरा वाले की आवाज में और साथ दे रहे हमारे सुल्तान भाई। और भैया में तो है एक और क्या बोले, अरे लगे भादों महीना में मेला, हाँ लगे भादों महीना में मेला। और गायक जयसिंह दे रोहिला वो तेरी लीला या परम्पार ओ पार दुखियन के दुख को मिटाते हैं मेरे हीरा मन सरकार, दुखियन के दुख को मिटाते हैं। सुनते जा हमारे नीलेश भगत जी डबरा वाले। क्या कहना। और हमारे मनीष भाई नथलपुरा वाले और सीताराम भाई और राजदी बेटा। और मेरे हीरावन बाबा जन्म करा लिया, अरे गुर्जर वंश में जन्म लियो है। कलयुग में जाने परिचय दियो है। बोल हीरावन बाबा की। अरे गुर्जर वंश में जन्म लियो है। कलयुग में जाने परिचय दियो है। और क्या वो जाने कला दिखाई अपार ओ पार दुखियन के दुख को मिटाते हैं मेरे हीरा मनी सरकार सरकार दुखियन के दुख को मिटाते हैं।
और क्या भैया, अरे डबरा वाले ही रामनी बाबा, डबरा वाले ही रामनी बाबा। और कष्ट मेटे सब मेटे व्यादा, और क्या, अरे कष्ट मिटे सब मिट जाए व्यादा, वो जिनके नाम को करो उच्चार उच्चार, दुखियन के दुख को मिटाती है। मेरे ही रामन सरकार सरकार, दुखियन के दुख को मिटाते हैं। क्या होता है? बहुत अच्छे। सुनते जाओ नीलेश भगत जी डबरा वाले, ओ मेरे ही रामन सरकार सरकार, दुखियन के दुख को मिटाते हैं। मेरे ही रामन सरकार, दुखियन के दुख को मिटाती है। मेरे ही रामन सरकार, दुखियन के दुख को